नमस्कार दोस्तों, शिवा डीजे हाउस चैनल पे आपका स्वागत है। ये है आहूजा TZA 4000 TM का पार्ट 2। पार्ट ए में हमने आपको इसका एम्पलीफायर का फॉल्ट बताया था कि एक चैनल बी पे आवाज़ ठीक आ रहा था, चैनल ए पे आवाज़ कम आ रहा था। ये एम्पलीफायर हमने जो फॉल्ट के अकॉर्डिंग जैसे आपको बताया था वैसे ठीक किया है। लास्ट वीडियो में हमने आपको बताया था कि इसके मॉसफेट 3 आउटपुट जो ट्रांजिस्टर है वो फॉल्टी थे। ये तीनों हमने इसके रिप्लेस किए हैं। ये एक जो था ये इसका ओके था, तो ये हमने रिप्लेस नहीं किया। लास्ट वीडियो में था फॉल्ट ये था कि इसमें ए चैनल पे आवाज़ कम आ रहा था, बी पे ठीक आ रहा था। तो ये ए चैनल और बी चैनल पे अभी दोनों पे आवाज़ बराबर आ गया है। तो ये हमने इसके जो ट्रांजिस्टर है ये चेंज करे। ये 3 आउटपुट के ट्रांजिस्टर 37-73 जो थे नए लगाए। इस एम्पलीफायर में दोस्तों क्या है कि ये सबसे ज़्यादा पब्लिक एड्रेस सिस्टम, लाइव साउंड, जागरण या जो भी स्कूल कॉलेजेज में स्पीच, प्रार्थना वगैरह सभी में सबसे ज़्यादा काम आने वाला एम्पलीफायर होता है और काफ़ी पॉपुलर एम्पलीफायर है इंडिया पे। इसमें 6 माइक्स होते हैं। हर माइक का अपना 6 का 6 ये माइक होता है पीछे, और हर माइक का अपना वॉल्यूम होता है। 2 एक्जुलरी होते हैं। ये एक्जुलरी मोस्टली पीछे मतलब अपन मोबाइल से गाने बजाएं या कोई मिक्सर से आउटपुट दें या जो भी है वो सारा इस पे सेट करके ऐड करके चला सकते हैं। एक्जुलरी का पिन जो होता है इस पे पीछे होता है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये एक्जुलरी का पिन होता है। ये जोन ए जोन बी का लाइन इन होता है, ये लाइन आउट होता है। और इसमें ये स्पीकर आउटपुट के पिन होते हैं। कॉमन 4 ओम 8 ओम, कॉमन 4 ओम 8 ओम का मैं आपको यूज़ बताता हूँ। स्पीकर चलाना है या HF चलाना है अपन को तो कॉमन में ब्लैक वायर लगेगा 4 ओम में, या 8 ओम में रेड वायर लगेगा। ऐसे ही इसमें एक रेड पिन लगा हुआ होता है, उस पर लिखा होता है कॉमन 70 और 100 वोल्ट। तो ये जो यूज इसका यूज होता है वो है कि ये LMT के जो यूनिट ड्राइवर यूनिट आते हैं उसको प्ले करने के काम आता है। तो कॉमन में ब्लैक वायर लगता है, 100 वोल्ट में लाल वायर लगता है और LMT यूनिट प्ले हो जाता है। ऐसे ही जोन ए और बी इस पे आता है दोनों दोस्तों। ये जोन ए का है, ये LMT सप्लाई हो गया, ये स्पीकर सप्लाई हो गया, और ये जोन इसका LMT सप्लाई और ये स्पीकर सप्लाई। अंदर इसका सर्किट अपन देखें दोस्तों तो अंदर से कुछ क्या है कि ये पहले जोन ए देखते हैं अपन। तो ये जोन ए का आउटपुट ट्रांसफार्मर, ये अंदर से 4 इसके जो है ये देख पा रहे होंगे आप अच्छे से। तो ये 4 इसके 2 एक साइड में और 2 इस साइड में आउटपुट के ट्रांजिस्टर लगे होते हैं। ये एमिटर रेजिस्टेंस होता है इसका 4 ट्रांजिस्टर के लिए 4 एमिटर रेजिस्टेंस होता है। ये इसका प्री एम्पलीफायर बोर्ड होता है दोस्तों, ए का है और ये बी का। ऐसे 2 एम्पलीफायर बोर्ड होते हैं। ऐसे इसके ये दो चैनल के लिए 2 कंडेंसर लगा हुआ होता है, इसमें सप्लाई कंडेंसर होता है। ये 2 ब्रिज रेक्टिफायर होता है, चैनल ए का, चैनल बी का। ऐसे लास्ट जो आपको वीडियो बताया था उसमें हमने दिखाया था कि इसके जो फॉल्ट था, एक चैनल पे आउटपुट कम आ रहा था, बी चैनल पे आउटपुट ठीक आ रहा था। उसके लिए हमने आपको बताया था कि जो ओवरलोड का स्विच है वो बिल्कुल प्रॉपर काम कर रहा था, ऑन था, ओवरलोड नहीं दिखा रहा था एम्पलीफायर। तो उस केस में क्या होता है कि ट्रांजिस्टर ओपन निकलता है, शॉर्ट बहुत कम निकलता है। तो ये 3 ट्रांजिस्टर ओपन था, 37-73 बेल का ट्रांजिस्टर होता है। ये ओपन ट्रांजिस्टर हमने इसके रिप्लेस किए इधर, और जैसे ही हमने ट्रांजिस्टर रिप्लेस करके इसको चेक किया तो एम्पलीफायर का आउटपुट बिल्कुल प्रॉपर आ गया। दोनों चैनल को अपन जैसे ही वॉल्यूम फुल करते तो दोनों का आउटपुट इंडिकेटर LED जो है बिल्कुल प्रॉपर चल रहा है, और पीछे स्पीकर आउटपुट भी अच्छे से आ रहा है। तो ऐसे ही मज़ेदार और जानकारी वीडियो के लिए बने रहिए शिवा डीजे हाउस एंड इलेक्ट्रॉनिक्स के YouTube चैनल पे। धन्यवाद दोस्तों।